Akhilesh Suman from Rajya Sabha TV has asked, what steps are being taken to ensure peace at the border with China? Whether we are having any dialogue with China on this? Suhasini Heather from The Hindu has asked, are Chinese soldiers at present on Indian patrolling areas and have they set up tents slash duck trenches in any part, especially in the Galvan Valley? Manish from PTI asked, what is the status of diplomatic engagement between India and China on the Eastern Ladakh standoff? There have been reports that Chinese soldiers entered at least 3 kilometers inside Indian side of the LSC in the Galvan Valley. How is India dealing with aggressive Chinese posturing? Suhasini has asked another question on China. That is, China has said that situation is stable and controllable. Would the MA agree with that assessment on the situation on the LSC? Ranjit Ji from Rakshak News has asked, China's foreign ministry has described the situation on the line of actual control in Ladakh area as stable and controllable. What is India's assessment of the military situation on the border areas? And lastly, Pankaj Pandey from Hindustan has asked, क्या चीन की ओर से शांति की भाषा के बाद जमीनी स्तर पर कोई बदलाव आया है और इस मामले में कूटनीतिक बातचीत किस स्तर पर हो रही है? See, on developments on the LAC, I had conveyed last week that our troops have taken a very responsible approach towards border management and strictly follow the procedures laid out in various bilateral agreements and protocols with China to resolve any issue that may arise in the border areas. The two sides have established mechanisms both at military and diplomatic levels to resolve situations which may arise in border areas peacefully through dialogue. We continue to remain engaged through these channels. India is committed to the objective of maintenance of peace and tranquility in the border areas with China, and our armed forces scrupulously follow the consensus reached by our leaders and the guidance provided. At the same time, we remain firm in our resolve. कल 9981 सैंपल की जांच की गई और अब तक जो एक बेंचमार्क है, अब आज हमारा जो कुल सैंपल जांच होने की संख्या है वो 2.5 लाख पार हो चुकी है। अब तक कुल 253,989 सैंपल की जांच की जा चुकी है। पूल सैंपल के अंतर्गत कल 918 5-5 सैंपल के पूल लगाए गए और 71 10-10 सैंपल के पूल लगाए गए। आरोग्य सेतु ऐप का हम निरंतर उपयोग कर रहे हैं और यह ऐप हमारे लिए बहुत ही उपयोगी सिद्ध हुआ है। अपने कंट्रोल रूम से जिन्हें भी अलर्ट जनरेट होता है उन्हें हम फ़ोन करवाते हैं, उसके अतिरिक्त जिन्हें भी अलर्ट जनरेट होता है उनकी सूचना हम संबंधित जिलों को भी देते हैं ताकि वे भी उनसे बातचीत करके उनका हालचाल ले सकें। हमारे ही प्रदेश से बसें राजस्थान और हरियाणा भी, मध्य प्रदेश भी, उत्तराखंड भी भेजी गई हैं। हमारे प्रदेश से पंजाब भी भेजी गई हैं। हमारे प्रदेश से जम्मू कश्मीर तक भी बसेस भेजी गई हैं और हमारे प्रदेश से बिहार राज्य भी भारी संख्या में बसेस भेजी गई हैं। तो यदि उत्तर प्रदेश में भी कहीं भी किसी अन्य राज्य का श्रमिक या कामगार होगा तो उसको सम्मान अपने प्रदेश भेजने की व्यवस्था का भी निर्देश मुख्यमंत्री जी ने दिया है। माननीय मुख्यमंत्री जी ने यह भी आदेश किया है कि जो ट्रेन्स का संचालन है उसका रिव्यू कर लिया जाए और जो भी प्रदेश जहां भी ट्रेन्स की आवश्यकता है उनको तत्काल सहमति दी जाए। मुझे बताने में खुशी है कि अभी तक लगभग 1483 ट्रेन्स, लगभग अब ये संख्या 1483 हो गई है और आज ही ये संख्या 1500 तक करीब पूरी हो जाएगी। तो जहां एक और कुछ ही दिन पूर्व 1000 ट्रेन हम लोग चला चुके थे, अब हम 1500 ट्रेन हमारा प्रदेश ले चुका होगा। आज रात्रि तक 46 ट्रेन्स और आएंगी तो 1483 प्लस 46 इतनी संख्या में ट्रेन हमारे प्रदेश में आ चुकी होंगी। अब देखिए, केसेज बढ़ रहे हैं और हमको लगता है कि ये बहुत जल्दी रुक भी जाएगा क्योंकि जो भी केसेज हैं वो जो प्रवासी अभी वापस लौटे हैं उनसे जुड़े हुए केसेज हैं और इसलिए
वो तो नियंत्रण में हो जाएगा। जहाँ तक मार्केट खुलने की बात है तो थोड़ा दिन में गर्मी बहुत होने लग गई है और उसके साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं, लोग गर्मी के कारण भी बीमार हो सकते हैं। फिर भारत सरकार ने भी जो समय निर्धारित किया है वो शाम के 7 बजे तक का ही निर्धारित किया है, तो उसको देखते हुए ये निर्णय लिया गया है। लेकिन हम शुरू से एक बात कह रहे हैं कि ये जो बीमारी है, जो कोरोना वायरस है और उसके जो अभी तक जो उसका प्रभाव देखने में आ रहा है वो एकदम डायनामिक है, कभी भी और कई तरह के रूप उसके बदलते हुए नज़र आ रहे हैं। मैं अपने JKP की तरफ से अवेयरनेस कर रहा हूँ कि सोशल डिस्टेंस का और जितना हो सके अपने आप को बचाएं सोशल डिस्टेंस से, और वैक्सीन जो है वो तो अभी बन ही रही है, सभी देश कर ही रहे हैं, तो मेरी सभी देशवासियों से यही प्रार्थना है कि जितना हो सके उतना इस वायरस से बचें। जी सर, क्या गाना क्या सर? गाना जो बना हुआ है, गाने के बोल ऐसे हैं और वो एक्चुअली मेरे ब्रदर और मेरे भतीजे जी अंश रघुवंशी ने काफ़ी मेरी हेल्प की है इसमें। अशोक भैया सैक्सोफोन प्लेयर हैं, वो भी BSF में, उन्होंने भी मेरी इसमें कंपोजिशन में काफ़ी मदद की है। सॉन्ग में वो सैक्सोफोन प्ले कर रहे हैं मेरे बड़े भैया, तो मेरी पूरी फैमिली ने मुझे काफ़ी सपोर्ट किया है। तो गाने के बोल ऐसे हैं, ये वायरस मांगे जा, ये वायरस मांगे जा, ना निकलो घर से यारो, ना निकलो घर से यारो, ये करोना बड़ा बदना, ये वायरस मांगे जा, सैनिटाइजर से हाथ को धोना है, मास्क को मुंह पर जरूर लगाना है, लक्ष्मण रेखा का मान करो तू, करोना घातक है इसको जानो तू, ये वायरस मांगे जा, ये वायरस मांगे जा, ना निकलो घर से यारो, ना निकलो घर से यारो, ये करोना बड़ा बदना, ये वायरस मांगे जा।